छोटा स्क्रू है। तो इस स्क्रू को हमें खोलना है। यहाँ पर हमने स्क्रू निकाल दिया और देख सकते हैं पूरा नट जो हमारा निकल के बाहर आ चुका है और स्विच हमारा पीछे से बाहर आ चुका है। देख सकते हैं इस तरह से इसके अंदर गैप बना हुआ है। इस तरह से लगता है हमारा ऊपर से जो नट है। यहाँ पर देख सकते प्रॉब्लम होता है क्या है, इसके अंदर ये जो स्प्रिंग लगा हुआ होता है, उसके अलावा स्प्रिंग का भी प्रेशर कम हो जाता है इसके अंदर कचरा वगैरह जाने से।